दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्मल गर्भस्थ शिशु की हार्ट बीट कितनी होती है, कौन से हफ्ते से या कौन से महीने से गर्भस्थ शिशु के दिल की धड़कन बनती है और आप इसे कब सुन सकती हैं। तो जानने के लिए वीडियो जरूर देखिएगा अंत तक बिना स्किप किए। और अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल प्रेगनेंसी केयर एंड एडवाइस को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिस न हो। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भस्थ शिशु की हार्ट बीट 110 से लेकर 160 बीट्स पर मिनट हो सकती है। गर्भ में शिशु विभिन्न प्रकार की गतिविधियां करता है, जैसे हिलता डुलता है, लात चलाता है, घूमता रहता है। तो शिशु की गतिविधियों के कारण भी उसकी हार्ट बीट में उतार चढ़ाव हो सकता है और ये बढ़कर 180 से 190 बीट्स प्रति मिनट तक हो सकती है और ये भी बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन अगर शिशु के दिल की धड़कन 220 बीट्स पर मिनट तक आती है तो ये असामान्य है। दोस्तों अगर आपके मन में भी शिशु के दिल की धड़कन को लेकर कोई टेंशन है, कोई बात है, तो आप अपने डॉक्टर से इस बारे में खुलकर बात करें। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि गर्भस्थ शिशु के दिल की धड़कन कब बनना स्टार्ट होती है। गर्भ स्थापित होने के 3.5 हफ्ते के बाद शिशु का दिल बनना शुरू हो जाता है और इस दौरान शिशु के दिल में किसी भी प्रकार की कोई धड़कन नहीं होती है। लेकिन 5वें हफ्ते के बाद शिशु के दिल के जो 4 चैम्बर होते हैं वो धीरे धीरे विकास करना शुरू करते हैं और प्रेगनेंसी का 6वां हफ्ता शुरू होते ही शिशु के दिल में धड़कन आना शुरू हो जाता है, यानी कि शिशु का दिल धड़कना शुरू हो जाता है। दोस्तों कभी कभी शिशु के दिल की धड़कन 7वें हफ्ते में भी आना शुरू हो सकती है, क्योंकि इसकी कोई निश्चित अवधि नहीं है और प्रेगनेंसी के दौरान हर गर्भवती महिला की स्थिति अलग अलग होती है। प्रेगनेंसी के 6ठे हफ्ते के दौरान शिशु का आकार एक दाल के दाने के बराबर होता है। तो आप इससे आइडिया लगा सकती हैं कि इस दौरान शिशु का जो आकार है वो कितना छोटा होगा। शुरुआत में शिशु के दिल की धड़कन बहुत कम और धीमे धीमे होती है, लेकिन जैसे जैसे महीने बढ़ते जाते हैं ये धड़कन भी बढ़ती है और प्रेगनेंसी के 7वें से लेकर 8वें हफ्ते तक शिशु की हार्ट बीट 100 से लेकर 160 बीट्स पर मिनट तक हो जाती है। और ये वो समय है जब आप अपने अल्ट्रासाउंड के दौरान अपने शिशु की दिल की धड़कन को पहली बार सुन सकती हैं, उसे महसूस कर सकती हैं और ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड के द्वारा आप इसे मॉनिटर भी कर सकती हैं। अगर आप किसी वजह से ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड नहीं करवा पा रही हैं तो आप ड्रॉपलर की मदद से भी इसे सुन सकती हैं। दोस्तों पूरी प्रेगनेंसी के दौरान गर्भस्थ शिशु की दिल की धड़कन कभी तेज तो कभी कम होती रहती है, लेकिन जैसे ही बच्चे का जन्म होता है उसकी दिल की धड़कन स्टेबल हो जाती है। डॉक्टर्स 6वें हफ्ते से 7वें हफ्ते तक शिशु की दिल की धड़कन को अल्ट्रासाउंड के जरिए सुन सकते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि प्रेगनेंसी के 6वें हफ्ते में शिशु के दिल की धड़कन सुनाई नहीं देती है। लेकिन आपको ऐसे में बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि इसके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं, जैसे कि गर्भाशय में शिशु की स्थिति क्या है, यानी कि वो किस एंगल में गर्भ में स्थापित हुआ है। इसी कारण शुरुआती दौर में धड़कन काफी कम होती है और कभी कभी आपको धड़कन सुनाई भी नहीं देती, यानी कि आपके डॉक्टर को सुनाई नहीं देती। इसके अलावा अगर गर्भवती महिला काफी मोटी है, यानी कि उनके पेट की चर्बी काफी ज्यादा मोटी है, इसकी वजह से भी धड़कन ठीक से सुनाई नहीं देती है और कई बार डॉपलर की मदद से भी धड़कन डॉक्टर्स को सुनाई नहीं देती। इसके अलावा कई बार गर्भवती होने की टाइम की एक्यूरेसी में गड़बड़ी होने के कारण भी ऐसा हो सकता है। इसलिए ऐसे में आप परेशान ना हो और प्रेगनेंसी के 8वें या 9वें हफ्ते के बाद शिशु के दिल की धड़कन को सुनने की कोशिश करें, तभी आपको सही रिजल्ट मिलेगा। इसीलिए दोस्तों प्रेगनेंसी के 10वें हफ्ते से 12वें हफ्ते के बीच ही शिशु के दिल की धड़कन को सुना जाता है और ऐसे में आपके डॉक्टर को अगर 6वें हफ्ते से 8वें हफ्ते के बीच में शिशु के दिल की धड़कन सुनाई नहीं देती है तो आपके डॉक्टर आपको 2 हफ्ते के बाद दोबारा अल्ट्रासाउंड के लिए बुलाते हैं। ऐसे में आपको अपने डॉक्टर की बात माननी है और अपने डॉक्टर के द्वारा बताई गई डेट के अनुसार दोबारा अल्ट्रासाउंड के लिए जाना है। तो दोस्तों ये थी जानकारी गर्भस्थ शिशु की हार्ट बीट को लेकर। मैं उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।